या वारिस पिया या वारिस पिया कैसे आप या वारिस पिया This is one of the most beautiful Sufi shrines in Uttar Pradesh. It's called Ya Waris Pia, one of the greatest holiest saints, a great believer of Imam Hussain. And today I'm coming after a very, very long time to pay homage to this holy saint. Good morning to all of you on YouTube, on Flickr and Facebook. I am at the Astana, touching the humility and the beauty and the sanctity and the Husainiyat of Waris Pia. And in front of me is the manager of this huge mausoleum. Kuch kahiye apne bare mein. Taj Mohammad Sahab. Taj Mahmood Sahab, very beautiful human being. And kuch bataiye is dargah ke bare mein thoda. Ye dargah jo hai markaz e mohabbat ka, ukhuwat ka aur husainiyat ka. आपका हुजूर मेरा नाम हसन मोहम्मद खान है जी और यहाँ के जो सबसे बड़ी बात है कि मोहब्बत सिर्फ ये नहीं है कि सिर्फ मुसलमान से की सब किसी लिए। भी दुनिया के किसी भी फर्द से इंसानियत से ये मत देखिए कि वो अच्छा है कि बुरा है इसका फैसला खुदा करे सही कहा और बाकी आप बाकी जो है मोहब्बत कीजिए और उससे दरगुजर करने की ताकत रखी सही कोई गलती भी करता हो तो दरगुजर कीजिए सही है और किसी को बुरा मत समझ नहीं बोलना भी नहीं चाहिए जमीर को ही समझिए कि हम ही सबसे खराब नहीं दैट इज वेरी वेरी ट्रू ये चीज हम लोग को बहुत पसंद है और खानदानी इसीलिए हम लोग समझ गया ही इज एक्सप्लेनिंग द मीनिंग ऑफ ह्यूमिलिटी इन ब्यूटिफुल वर्ड्स He's not a poet, but he sounds like a poet. What he's trying to tell you is that even if you have some issue with somebody, try to resolve it humility, try to resolve it peacefully and give a chance to forgive people. Because when you forgive people, you add good people to the tribe of good people. And this is the beauty of this place. And I'm happy, you know, that every time I come to Lucknow, the first place that I come and pay homage to is Waris Pia. I don't think there is any beautiful place more beautiful than this. And he is, his tears is what makes us Hussain. Bahut bahut shukriya sahab. And I'm really, really happy that I met you all. It is unfortunate, mera badkismati hai, ke jab kabhi aaya, main bas wahi malang log, kyunki main bhi malang hu, to bas un logon ke saath baith jata tha, mujhe ye nahi
मतलब मैंने कभी कोशिश भी नहीं की आप लोगों से मिलने की, तो मैं माफी चाहता हूँ। थैंक यू वेरी मच। इसको पकड़ ऐसा, ऐसा पकड़, ऐसा नीचे, ऐसा पकड़ नीचे, अरे नीचे ऐसा पकड़। आई एम एट द दरगाह ऑफ वारिस पिया, वन ऑफ द ग्रेटेस्ट हम्बल होली सेंट्स ऑफ इंडिया। ही टचेस एवरीवन, ही टचेस हिंदूज, ही टचेस मुस्लिम्स, एंड एवरीबॉडी इज टच्ड बाय हिम, एंड दिस इज अ वेरी पीसफुल प्लेस। And I come here to pay homage, and this is a part to Hindu-Muslim amity. All the Sufi saints make sure that Hindus, Muslims stay together, and that is what we really want. We don't want fights, we don't want all this bickering, and this is the path of the Sufis. What's my bag? आप कहाँ से आ रहे हैं? आप कहाँ से आ रहे हैं? किधर है वो? गोंडा।
या वारिस पिया या वारिस पिया क्या पका रहे हो वो चाचा क्या पका रहे हो वारिस पिया
یا وارث پیا اور بابا طبیعت پانی کیسا ہے طبیعت پانی کیسا ہے تیرے سائز کی چپل نہیں ملی کیا جے شری رام پیچھے اگر آنکھیں ہوتی تو میں دیکھ لیتا نا ابھی پیچھے آنکھیں ہیں کیا میرے بولیے نا جو بولنا ہے بولیے ذرا پورے ورلڈ بھی سنے نا ارے بیٹا میرے کو میں پیچھے نہیں دیکھا نا I just want to
Ya Waris Pia, this is Baba, kya kaha aapne? Baba Din Muhammad Shah. Thoda aapke Waris, gulamon ke baare mein bataiye. Ye aapne baith kab li thi? Baith li thi 2010 mein. Achha. Aur tab se aap malang bane? Ye 2010 mein ye liya, baaki to... वो तो लिया था 82-83 में. अच्छा. 82 में था 82-83 में. अच्छा. ये लिबास लिया था उसमें. अच्छा. इस लिबास की खासियत क्या है? इस लिबास की खासियत है, ये लिबास बहुत कीमती लिबास है, इस क्योंकि इंसान किसी के घर में दुनिया में जिंदगी कफन नहीं दिया जाता. अच्छा. किसी घर जाइए कफन नहीं दिया जाता. ये लिबास यहाँ है कि इसको दुनिया में जिंदगी में कफन दिया जाता. ये लिबास एक कफन है, सबको पर्दा करने के बाद दुनिया से जाने के बाद तब कफन मिलता है, यहाँ दुनिया में रहने के बाद ही पहले कफन मिलता है. समझ, बहुत बड़ी बात है, समझे तो बहुत बड़ी बात है, नहीं तो कुछ नहीं है. क्योंकि सरकार वारिस आलम अपना ये लिबास नाना जान के घर से ला. अच्छा. ये लिबास खाने काबे में आया तो इसी लिबास में हज भी किया. अच्छा. और आज भी है कि इसी लिबास में आप लोग भी आप हज इसी लिबास में करेगा. दुनिया से जब कब्र में जाएगा तब भी इसी लिबास, इसी लिबास में, दूसरा लिबास नहीं मिलेगा. अच्छा. फकीर लिबास ही फकीर है, फकीराना है जी. बेकाफियर जी, पेशे फाका कसी, किस फिक्र ना करना, काफ से कायनात में किनारे रहना, कायनात के लिए करना, ये से यादे इलाही में मस्त रहना, रे से रियाजत करना. यहाँ आपके बम्बई में भी बहुत आते हैं आपके गुलाम लोग. मुंबई में बहुत है. हाँ, देखा मैंने. हमारे रफीक शाह है. हाँ. और अंधेरी में करीम शाह है. अच्छा. और तो माही में भी है. अच्छा. नहीं, माही पे तो देखा है क्योंकि मेरा ताल्लुकात है वहाँ. माही लोग हैं हमारे. दादा मखदूम शाह के पास एक दूध डेयरी है, वहाँ पे हमारे तिवारी की है, बहुत अच्छी. अच्छा. अभी यहाँ कितने दिन रहेंगे आप? यहाँ तो शुरुआत कदम रखी है, आखिरत खत्म. नहीं, बड़ा बाहर नहीं जाते यहाँ से, कहीं नहीं गए, मुंबई वगैरह कहीं नहीं? मुंबई कलकत्ता कहीं नहीं जाते, बस इधर ही रहते हैं. कितने साल हो गए यहाँ रहते हो? 94 में आता. यहाँ से गए नहीं. आप कहाँ रहते थे पहले? लखनऊ रहते. अच्छा. लखनऊ में किधर? निशाद. बस ऐसे ही आपके दिल में आ गया ये बनना है, मतलब वारिस ठेकेदार था वहाँ का. मैं ठेकेदारी करता था, ठेकेदारी में गिर गया था, साइड से हाथ टूट गया था पैर. अच्छा. प्लास्टर चढ़वा के आया था, प्लास्टर कटवा के आया, दोबारा नहीं गया. बहुत बड़ी बात है. और आप लोग शादी नहीं कर सकते? नहीं, दिल एक है. ठीक है. दो चार नहीं है, चाहे सनम को दो चाहे उधर को दो. इससे निस्बत की मोहब्बत इनकी 28 सफर को उरस है इनका यहाँ जी. यहाँ दोनों सफर हो गए, अब मार्च में है. नहीं, वो बता रहे नवंबर को भी है. नहीं नहीं नहीं, आपके ट्रस्ट है. हाँ, चेलम. हाँ, चेलम, चेलम, चेलम शरीफ है. 27. अच्छा. 27 और उरस मार्च में. चेलम है 27, 28, 29. हाँ. चेलम मतलब है 27 ताजिया चौक पर आएंगे, 28 सब आस्थाने आलिया में आएंगे, 29 करबला जाएंगे. मगरिब ईशा के बाद फिर दोबारा जब उठेंगे तो शाही ताजिया उठेगा, जिसमें सिपाही होंगे, ऊँट होगा, घोड़ा होंगे, दुलदुल होंगे, सब हमारी जैसा. हाँ, कुल व्यवस्था होगी उसके. वो ताजिया ये गुजरात में होगा.
हाँ उसी रात में चांद हो गया तो उसी रात में सरकार कुल भी है, क्या दूसरे दिन भी कुल है। चलिए साहब बहुत बहुत शुक्रिया आपसे, क्या वारिस पे हमारे दिया हरे वारिस तुम रे गिया राजा महाराजा हरे वारिस तुम रे गिया राजा महाराजा हमारे किया हरे वारिस तुम रे माला दो माला हरे वारिस तुम रे माला दो माला हमारे किया मलाई ना हरे वारिस तुम जो फैरा तीस गगरा घो हरे वारिस तुम जो फैरा तीस गगरा घो तू मई कदम शाम सके कदम शाम सके हरे वारिस तुम हमरे सैया गो सैया हरे आका हमरे सैया गो सैया हरे मौला हमरे सैया गो सैया हम रौ लगायो बेड़ा हरे हम रौ लगायो बेड़ा और बाबा बताइए आपने आपने ये गुलाम कब से बने हैं? आप गुलाम कब से बने इनके हाँ? आप गुलाम कब से बने? अरे हम का हो गए हम ग्यारह गए थे हमको करीब करीब 7-8 बरस हो गए और सरकार क्या वो जिसको पैदा हुआ जो हम बिल्कुल सब खुद हो गए घर में कुछ घर छोड़ दिया द्वार सब बच्चे क्या लिख के दिया रहने वाले कहाँ के आप नहीं बाराबंकी बाराबंकी नहीं देवा शरीफ के सरकार के पर दादा से गुलामी आज तक है अच्छा पर दादा से हमारे पर दादा का नाम वीर भगत है इनके बारे में कुछ बताइए कुछ इनके बारे में कुछ बताइए बताएंगे ना हमको कुछ मालूम हम मालिक रखे बहुत जो मालिक किया है मालिक दिल में बैठ गया वही मालिक है ना ये बड़ा आप समझे नहीं कुछ नसीहत आप भी देंगे तो लोगों तक पहुंचेगा ना एक पैगाम लोगों से पूछना भी है हमको हम अपने में मजबूत रहा तो मुझे क्या हमका अपने का वो नहीं सही है शुक्रिया सर
یا وارث پیا تو کیا کریں پتا بھیا جی تم لوگ کون ہے جھولا بھائی یہاں سے کیب لینا کیا بولتے بابا پہچانا میرے کو چھڑیوں میں آئے ہو کیا تم جی کب کلیئر میں آ رہے ہیں 9 تاریخ کو بارہ وفات جی نکال لو مانو نہ چلو صاحب بھیا جی حاجی بھیا جی جانا ہے How are you? Fine? Fine. I'm Udev. Pandit ji. Jai Shri Ram. Ye murid hai bhaiya. Ram Dev ji ke murid hai. Kya baat hai? Pehla sakti. Kala ne kitna par acha lagta. Kala ne kitna par acha lagta.
ये क्या है? मटर मटर खोलो जरा, खोलो कौन है तेरा पता? और लेना तो ले, अरे बताओ ना, अरे बोल ले दादा, रुको सपोर्ट कर, बोल ले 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 ले, इसको क्या बोलते हैं? देखा चटपटी बोलते हैं, दाल बंदाई का रगड़ा है। आइए बाबा, मक्खन चले गए थे, मक्खनपुर गए नहीं, मैं वहाँ का खलीफा हूँ। हमारी दुकान है बाबा जी, थोड़ा टुकड़ा बताओ ना, थोड़ा टुकड़ा बताओ, थोड़ा टुकड़ा बताओ, थोड़ा थोड़ा Yeah.
Get up.